हेलो दोस्तों, हम आपको आज दिखाने जा रहे हैं खांसी का एक अच्छा सिरप जिसको पीने से हमारी खांसी तुरंत ठीक हो जाती है। और लगभग 18 साल से लेकर 60 साल के लोगों को बेहतरीन जितने भी खांसी रहेगी सब आराम हो जाएगी। तो हम आप लोगों को दिखाना चाह रहे हैं रेड कफ DS, जो कि सभी मेडिकल पर उपलब्ध आपको मिल जाएगा, जो कि हमारे पास है। और हम देख लीजिए इसे 18 साल के बाद 2 ढक्कन सुबह, 2 ढक्कन दोपहर, 2 ढक्कन शाम पीते हैं। और इसको पीने के बाद हमें आधा घंटा तक कुछ खाना पीना नहीं चाहिए, जिससे कि हमारे गले की जितना भी कफ रहे, बलगम सब अच्छी तरीके से साफ़ हो जाता है और हमारी खांसी बंद हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग भी इसे यूज करिए और देखिए, ये बहुत अच्छा शिल्पा कंपनी का सिरप है। ठीक है दोस्तों, आपको और हम बताएंगे अगले वीडियो में।